हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप लोग को गुड मॉर्निंग सभी दोस्तों। आज हम आपको बताने जा रहे हैं हेलो गाइस, नमस्ते। हमारे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम आज आपके लिए एक रेसिपी लेके आए हैं, काढ़े वाली रेसिपी, जो सर्दी और खांसी को जो परेशान होते हैं उसमें आरामदायक हो और आपको बहुत जल्द फायदा हो जाए, वही घरेलू नुस्खा हम आपको बताने जा रहे हैं। तो आप ये देख रहे हैं, ये तुलसी का पत्ता है जो हमने तोड़ के सब धो लिया है अच्छे तरीके से। तो दोस्तों, ये तुलसी के पत्ता जो है बहुत सारे मेडिसिन में काम आते हैं, आप सभी लोगों को ये पता होगा। और इसका काढ़ा भी बनता है, आप लोग भी जानते होंगे, लेकिन काढ़ा को कई प्रकार से बनाया जाता है। तो आइए चलिए हम दिखाते हैं आपको कि काढ़ा कैसे तैयार करते हैं खांसी के लिए, जो बहुत जल्द आराम मिल जाए और राहत मिल जाए, जो बहुत परेशान रहते हैं उसके लिए ये काढ़ा रेसिपी बनी हुई है। तो आइए चलिए देखते हैं कैसे तैयार करते हैं। पहले हमने ले लिया है, ये देख रहे हैं मार्केट में हर जगह मिल जाता है, ये सौंफ है और ये काली मिर्च है और इलायची है, लौंग है, आप देख रहे होंगे। और हमने एक टुकड़ा अदरक भी लिया हुआ है। तो इसमें हमें जितना काढ़ा की ज़रूरत है हम उतना पानी मिला लेंगे। देखिए, इस तरीक़ा से हमें एक काढ़ा बनाना है, तो हम एक काढ़े के हिसाब से पानी डाले हुए हैं और पानी थोड़ा ज़्यादा मात्रा में डालें ताकि वो अच्छी तरीक़ा से जलने पे थोड़ा सा कम हो। और अब हम इसमें जो है तुलसी पत्ता डाल दे रहे हैं। इसके बाद हम इसमें गुड़ डाल दे रहे हैं और अब हम इसे कूट लेते हैं अच्छे तरीक़ा से। तो आप देखिए, हमने इसको कूट लिया है, जो भी मरीच वगैरह हमने इकट्ठा करके रखा था। और अब हम इसमें डालने जा रहे हैं कूटे हुए अदरक भी, और इसमें हम हर चीज़ मिला लिए हैं। और अभी आगे क्या करते हैं, कैसे बनाना है, वो हम आपको बता रहे हैं, आप बने रहिएगा। तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चाय पत्ती, बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं रहेगी चाय पत्ती, तो इसका ध्यान रखिएगा आप। और अब हम इसको पकने के लिए रख देते हैं गाइस, ठीक है। तो अभी ये काढ़ा कैसे बनता है, इसके बाद देखिए हमें और भी कुछ ऐड करना है, तो आप बने रहिएगा। तो देख रहे हैं, हमने काढ़ा को पकने के लिए रख दिया है और अब ये काढ़ा अच्छे तरीक़ा से पक जाएगा जब इसे थोड़ा चलने तक हम वेट करेंगे। और इसका पानी हमको थोड़ा ज़्यादा पका के कम करना है। तो गैस देखिए, अभी ये काढ़ा पक रहा है अच्छे तरीक़ा से, इसे पक जाने देते हैं। और जब ये पक के पूरी तरीक़ा से तैयार होगा तब हम इसको छानते हैं। उसके बाद देखिए, हम इसमें थोड़ा सा डालते हैं अजवाइन, आप देख रहे हैं। तो इससे और भी फायदा करेगा, जितनी भी जकड़न होगी सबके लिए बहुत ही लाभदायक है ये काढ़ा। और आप लोग जरूर पीजिएगा, आपको बहुत ही फायदा करने वाला है, ना कोई दवा खरीदना पड़े, पैसे की बचत, घर में जो सामग्री है आप उसी से बना सकते हैं इस काढ़े को। तो दोस्तों देख रहे हैं, अभी तक ये पका नहीं है, इससे हमें और भी पकाना है और बहुत ज्यादा पकाना है ताकि ये जल के कम मात्रा में हो जाए पानी। तो अब हमारा काढ़ा पूरी तरीक़ा से तैयार हो गया है, तो अब हम इसे छानते हैं। और उसके बाद अभी देखिए, इसके बाद हम इसमें क्या ऐड करते हैं। पहले हम इस काढ़ा को इस तरीक़ा से छान लेते हैं, उसके बाद हम बताते हैं कि। तो गैस देखिए, ये काढ़ा बनके अब तैयार हो गया है और हमने इसे छान लिया है। इसके बाद हम देखिए इसमें थोड़ा सा सॉल्ट यूज करेंगे, जो कफ को नरम करने में बहुत ही फायदेमंद होता है। तो और ये बहुत ही परफेक्ट काढ़ा बना हुआ है,
आप इसे ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा और आप देखिएगा कि इससे आपको बहुत फ़ायदे होने वाले हैं। कितनी भी खांसी हो, कितना भी मतलब सांस लेने में दिक्कत हो, लेकिन इसको आप खाएंगे तो ये आपको बहुत फ़ायदा करने वाला है। आई हो तो दोस्तों, हमारी ये रेसिपी काढ़ा की अगर आप लोग को पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो में ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि हमारी ये काढ़ा की रेसिपी आपको कैसी लगी। तब तक के लिए नमस्ते, बाय। अब हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। धन्यवाद आप सभी लोगों का, बहुत बहुत शुक्रिया, बाय।